आप देख सकते हैं ये इसका एक स्प्रिंग बड़ा है और एक छोटा है, एक उंगली से भी ज्यादा फर्क है। ये बड़ा है ये छोटा है। अब इसको बड़ा करेंगे, इसके बराबर करेंगे। अगर ये एक छोटा हो और एक बड़ा हो तो शाख वर्किंग सही नहीं करेंगी। अब आपको दिखाएंगे कैसे बड़ा किया जाता है। रख रहे हैं और ये छोटा है। अब बिल्कुल थोड़ा सा रह गया, अब इसको मजीद बड़ा करते हैं। अब बिल्कुल बराबर हो गए हैं। देखें किस तरह बड़ा किया स्प्रिंग।